अलार्म बज गया, पर एग्जैक्ट फायर लोकेशन कैसे पता चले? इसी का आंसर है एड्रेसेबल वर्सेस कन्वेंशनल। कन्वेंशनल फायर अलार्म में बिल्डिंग को जोन्स में डिवाइड किया जाता है। अलार्म बजता है पर एग्जैक्ट डिवाइस का पता नहीं चलता। एड्रेसेबल फायर अलार्म में हर डिटेक्टर का यूनिक एड्रेस होता है। पैनल सीधा बताता है फायर कहाँ है। कन्वेंशनल बोलता है इस जोन में फायर है। एड्रेसेबल बोलता है इस रूम का ये डिटेक्टर फायर डिटेक्ट कर रहा है। नेशनल बिल्डिंग कोड ऑफ इंडिया पार्ट 4 के अकॉर्डिंग लार्ज और कॉम्प्लेक्स बिल्डिंग्स में एड्रेसेबल सिस्टम प्रेफर्ड होता है। याद रखो, जल्दी लोकेशन और जल्दी रिस्पॉन्स, ज्यादा सेफ्टी। अगर आप फायर अलार्म सिस्टम्स सिंपल इंग्लिश में समझना चाहते हो तो पेज को फॉलो करो।